आपको दिखा सकूं। ये आप इसके देख सकते हैं जी, ये इसकी फर्स्ट लुक है। मेंशन है काइंडली यूज़ फ्रंट लोड डिटर्जेंट ओनली, लिखा हुआ है 6 kg। ये इसके फीचर्स आप देख सकते हैं, सिंथेटिक कोल्ड वॉश, कॉटन, कॉटन इको, कॉटन इंटेंसिव, स्पिन ओनली, डेलिकेट, ये टेम्परेचर है, ये मिक्स वॉश, वो इसकी डिटेल है। यहाँ पे देख सकते हैं जिसकी डिटेल दी हुई है 23 ड्रम्स, ड्रम क्लीन, डिले स्टार्ट, क्विक एक्शन, एंटी बैक्टीरियल, गैस्किट और चाइल्ड लॉक। ये आप देख सकते हैं जी, ये इन्होंने इस पर जो है उसकी लगाई हुई है सारी। मैं आपको उसके साइड से भी दिखाता हूँ, देख सकते हैं कि इसका साइज़ जो है वो एग्जैक्टली कितना है, ये देख सकते हैं आप। तो अभी मैं इसको फिर